अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। जी तो फ्रेंड आज हमारे पास एक MP3 ये सोलर वाला ही MP3 और उसके ऊपर भी लगा हुआ है। तो इसका ना USB टूटा हुआ है। चार्ज की जगह सही है, ये चल भी रहा है, लेकिन इसका USB टूट गया है। तो आज हमने इसके ऊपर नया USB लगाना है। USB किस तरह से लगाना है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले इसको खोलना है। इसको खोलने के बाद इसके सर्किट में जो USB लगा होगा ना, उस जगह पर मुझे दूसरा USB को फिट करना है। तो सबसे पहले मैं खोल लेते हैं, उसके बाद मैं बताता हूँ कि इसको किस तरह से फिक्स करना है, बिठाना है। ये इसका बटन है, इसके कनेक्शन हमने उठा लिया और इसमें जो कि यहाँ से कटा हुआ है, तो इसको किस तरह से आपको मेजर करना है। आयरन को ग्रोव में ढुकाया, इसके बाद इसके इस फ्रेंच पे लगाना है। ये भी साफ हो गया। दूसरे पे इसको साफ करने के बाद हम इसका USB दूसरा चेंज कर देंगे। इसके फ्रंट बिल्कुल साफ सुथरे हैं, तो हमें ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी हमें, तो इसलिए हम इसको आसानी के साथ चेंज कर सकते हैं। आपके पास भी अगर कोई ऐसा वाला USB आता है तो उसको बना लेते हैं। इसके फ्रंट को साफ सुथरा करके हल्का सा पेट्रोल लगा देना है कि बिल्कुल साफ सुथरा काम नज़र आए हमारा। ब्रश व्रश लगाने के बाद अब इसके फ्रंट समझ लो, ये इसका नेगेटिव होता है और ये बैर वाला पॉजिटिव होता है। ये जो दो पॉइंट है ना, ये होते हैं साउंड के, ऑडियो सिग्नल वाले पॉइंट होते हैं। तो एक का लाइन ये जा रहा है और दूसरे का लाइन ऊपर से जा रहा है। यहाँ मेन एस में चले जाते हैं, यहाँ से ये फ्रंट मिलते हैं। अगर ये डैमेज हो जाते हैं तो हम इनके डायरेक्ट कनेक्शन करते हैं। इसको ग्राउंड से जोड़ देते हैं, पॉजिटिव को हम बैटरी के पॉजिटिव से ले लेते हैं और इनको हम इधर से जंपर करते हैं या फिर जहाँ से भी मसला होता है। हमारे पास दूसरा USB है, इसको हम कटर से सीधा करते हैं। सबसे पहले इसके पीछे वाले फ्रंट को सीधा करना है। इसके पीछे वाले 4 फ्रंट सीधे हो गए। इसका ये बैक वाला टांग भी सीधा हो गया। इसके बाद इसका दूसरा टांग भी सीधा हो गया। ये हल्की हल्की बड़ी हैं तो इनको हल्का हल्का काट दिया, इसको भी काट दिया। इसके बाद इसको भी काट दिया। इसके बाद इसको यहाँ पे बिठा के ऊपर से दबाव देना है तो ये बराबर हो जाएगा। ये बराबर हो गया तो इसके बाद इसको भी थोड़ा सा काट दिया, इसको भी काट दिया। इन तमाम फ्रंट को हल्का हल्का काट के USB को बिल्कुल इस तरह से सीधा कर लेना। अब इस पे हम सोल्डिंग लगाते हैं। इसका जो यहाँ पे कट होता है ना, वो भी बिल्कुल फिक्स बैठ गया है। इसके बाद कटर की मदद से हम इसको सीधा कर सकते हैं। और अब हमने USB को हाथ से पकड़ के इसके ऊपर बिठा देना है। इस तरह से इसकी फ्रंट को बराबर करने के बाद हम इसका एक फ्रंट जोड़ देते हैं, तब USB अटैच हो जाएगा और हम आसानी के साथ दूसरे फ्रंट भी इसके साथ साथ जोड़ते रहेंगे। इसको थोड़ा सा लगाया, इसके बाद इसका एक फ्रंट जोड़ दिया। ये जुड़ गया। तो इसका एक फ्रंट जोड़ने के बाद हमने चेक करना है कि USB हमारा सीधा बैठ गया है। तो इसके बाद हमने दूसरे फ्रंट को जोड़ना है। इसके ये फ्रंट जोड़ने के बाद हमने इसकी टांगों को भी जोड़ देना है। इन सारों को जोड़ने के बाद इसके ऊपर हल्का सा पेट्रोल डालना है और ऊपर से ब्रश को लगा देना है। इस तरीके से USB को बिठाना है और इसके सारे फ्रंट जितने भी फ्रंट हैं वो सारे अपनी जगह पर फिक्स बैठ जाने चाहिए और ऊपर ग्राउंड से नहीं लगे होने चाहिए, यानी कि इसके साथ अटैच नहीं होने चाहिए। अपने फ्रंट की जगह पर वो मैच होने चाहिए। ये भी टांग बैठ गई। इनके सारे फ्रंट बिठाने के बाद अब हमने चेक करना है कि इसके फ्रंट आ रहे हैं या कोई मसला कर रहे हैं। तो हमारे पास मीटर होना चाहिए। इसके मेरे पास मीटर है, तो मीटर पर रखना है X10 पे। यहाँ पे भी चार्ट हो रहा है। ये हमारा ग्राउंड है, ये भी ग्राउंड है, ये भी ग्राउंड है, ये भी ग्राउंड है। ये हमारा पॉइंट आ रहा है। अब इसका दूसरा पॉइंट भी आ रहा है, ये कम आएगा, ये फुल आएगा।
ये दूसरा पॉइंट इसका ऑडियो सिग्नल वाला कम आएगा। ये तीसरा पॉइंट भी ऑडियो सिग्नल वाला, ये भी कम आएगा। उसके बाद ये पॉजिटिव होता है, ये भी कम आएगा। इसका एक पॉइंट फुल आएगा, बाकी जो भी पॉइंट हैं वो फुल से कुछ कम आएंगे। इस तरह से कनेक्शन लगाने हैं। ये हो गया हमारा बैटरी वाला, ये स्पीकर का हो गया, उसके साथ ही होता है। इसके बाद ये हो गया लाइट वाला, और ये इसकी सामने वाली लाइट का है दोस्तों। तो अब हमने इसको स्टार्ट करना है। स्टार्ट हो गया और लाइट भी चला रहा है। तो अब हमारे पास यूएसबी होनी चाहिए कि जिससे हम इसको चेक करें। ये तो फ्रेंड इसके बाद हमने चेक करना है कि हमारा यूएसबी चल रहा है, दूसरा कराया हम किया स्टार्ट। अब इसका यूएसबी लगाया, ये तो इसने उठा लिया।